पिछले कुछ महीनों से मैं अपनी लाइफ में पूरी तरह नेगेटिव चल रहा था और सच कहूँ तो ये पिछले कुछ महीने मेरे लाइफ के टफेस्ट मंथ्स रहे हैं, फाइनेंशियली, मेंटली, फिजिकली, हर तरीके से। बट इसने मुझे काफ़ी कुछ सिखाया भी है और अब फाइनली 44 डेज के बाद मैं लेवल 0 पे पहुँच गया हूँ, क्योंकि मुझे एक जॉब ऑफर मिल गई है। जॉब के बारे में ज़्यादा बातें नहीं करूँगा। अगर उससे रिलेटेड किसी को कुछ जानना हो तो मुझे पर्सनली डीएम कर सकता है, क्योंकि मैं अभी ज़्यादा खुश भी नहीं हूँ, ओवर एक्साइटेड भी नहीं हूँ, क्योंकि ये मेरा अल्टीमेट गोल नहीं था। सच कहूँ तो जॉब एक जरिया है, बस मुझे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रखने का और मुझे मेंटली स्टेबल रखने का, ताकि मैं फोकस कर पाऊँ जो चीज़ें मुझे करनी है उस पे। अब मेरी असली रिबिल्डिंग जर्नी यहाँ से शुरू होती है और मैं कोशिश करूँगा मैं वो सारी चीज़ें ट्राई करूँ और करने की कोशिश करूँ जो मैं कभी सोचा करता था। और सबसे ज़्यादा थैंकफुल मैं आप सबका हूँ जो मेरे साथ अभी तक यहाँ तक बने हुए हैं, और आगे बढ़ते हुए मैं कोशिश करूँगा कि मैं अपने आप को बेटर करने के साथ साथ आपके लाइफ में भी कोई वैल्यू ऐड कर सकूँ और बेटर कंटेंट बनाने की कोशिश करूँगा। सो दिस इज जस्ट द बिगिनिंग ऑफ रिवील विद सिड। See you guys in the next video with all my plans.